नमस्कार, मैं सुशील बेसेकर। आप देख रहे हैं क्राइम न्यूज। ब्रेकिंग न्यूज। माघ का महीना शुरू होते ही बारिश भी शुरू हो गई। जौनपुर, कोहड़ा, लखदरपुर जिले में बुधवार से गुरुवार रात रुक रुक कर शुरू हुई बारिश शुक्रवार को भी जारी रही। मिर्जापुर में कहीं कहीं ओले भी गिरे। मौसम बदलने से सर्दी, खांसी, बुखार वाले मरीजों की संख्या बढ़ी है। वाराणसी, मिर्जापुर और आजमगढ़ मंडल के ज्यादातर जिलों में गुरुवार रात से बूंदाबांदी शुरू है। शुक्रवार को भी रुक रुक कर बूंदाबांदी होती रही। अधिकांश जिलों में बादल छाए रहे। कुछ जिलों में हल्की धूप निकली, लेकिन बाद में बादल घिर गए। मौसम वैज्ञानिक एस एन पांडे ने बताया कि दिन 1.5 किलोमीटर ऊंचाई तक हवाएं चलती रही। ठंड के मौसम में जब भी पूर्वी हवाएं चलती है तब मौसम बिगड़ता है। शुक्रवार को अधिकतम तापमान 21.2 डिग्री सेल्सियस रहा, जो कि गुरुवार की तुलना 2 डिग्री कम रहा, जबकि न्यूनतम तापमान गुरुवार को 12.2 डिग्री से बढ़कर 13.2 डिग्री हो गया। आप देख रहे हैं जौनपुर से सुजीत कुमार की रिपोर्ट। बारिश बहुत तेज हो रहा है। ऐसी ही पल पल की ताजा खबरों को जानने के लिए देखते रहिए क्राइम न्यूज। नमस्कार।